हेलो दोस्तों, ये है हमारा यूटीएल का 3 किलोवाट ऑन ग्रिड सिस्टम जो कि आज कंप्लीट हो चुकी है फाइनली। ये था 3 सेट पे, लेकिन हम लोगों ने इसको कंप्लीट आज टोटली फाइनल कर लिया। अब इसके बाद अभी आपको चलते हैं इन्वर्टर की तरफ लेकर दिखाते हैं। ये देखिए जो कि हम लोगों का 3 सेट पे था, जो कि कंप्लीट टोटल फाइनल हो चुका है। हम लोग इसको तार को एकदम पाइप में एकदम फिनिशिंग के साथ लेकर गए हैं नीचे हमारे यहाँ पे। यहीं पे लगा है हमारा इन्वर्टर ACDB DCDB बॉक्स। उसके बाद यहाँ से नीचे चला गया है अर्थिंग और मेन वायर, जो कि